जंगल में मोती नाम का एक हाथी था जो अक्सर हिचकी लेते रहते थे। एक दिन सब जानवर उसकी हिचकियों से परेशान हो गए। शेर ने कहा, मोती, तुम्हारे हिचकियाँ रुकेगी तभी तुम जंगल का राजमुकुट पहन सकते हो। मोती परेशान हो गया, पर कुछ समझ नहीं आया। एक बूढ़े कौवा ने कहा, जब तुम अपना सबसे बड़ा राज सबके सामने बताओगे तब हिचकियाँ रुक जाएगी। सब जानवर इकट्ठे हुए। मोती ने निश्चय किया और कहा, मैंने एक बार अपने दोस्त खरगोश की मदद नहीं की थी जब उसकी जरूरत थी। ये कहते ही उसकी हिचकी रुक गई। सबने उसे माफ किया और समझा कि सच्चे दिल से गलती मान लेना सबसे बड़ी हिम्मत होती है।